हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंट्री हाइड्रोलिक। आज हम आप सबको हाइड्रोलिक फिटिंग के बारे में बताना चाहते हैं। एडाप्टर, ये 2 सूत का एडाप्टर है, 1/4 कैसे बोलते हैं। ये 3/8 का एडाप्टर है, जिसे 3 सूत बोलते हैं। ये आधी आधी का है, ये आधी आधी। ये 1.25 इंची दोनों तरफ से पौना है। ये 1 इंची का है, 1 इंची दोनों तरफ से, 1 इंच इधर 1 इंच इधर। ये 1.25 का है, 1.25। ये 1.5 इंची है, 1.5 इंची इधर 1.5 इंची इधर। ये वाला है 2 इंची का, 2 इंची इधर 2 इंची इधर। ये है इधर 1 इंची और 1.5 इंची। ये है 1.25 इंची और ये 1.5 इंची। ये वाला है 1.25 इंची 1.5 इंची। ये है 1 इंची और 1 इंची और 1.25 का। ये 3/8 है, 1.25 का है। ये आधा इंची और 1 इंची है। इधर ये है 1.25 इंची और 1.25 इंची। इधर 1.25 इंची 1 इंची। ये वाला है आधी इंची 1.25 इंची। ये वाला है 3/8 1.25 इंची। ये 1 इंची का हाफ है। ये है 1.25 का हाफ प्लग। ये है 1 इंची का डेड प्लग। ये है 1.25 इंची का हाफ प्लग। ये है 1/4 पौना का अडाप्टर। ये है 3/8 आधी का अडाप्टर। आप सबको हाइड्रोलिक सिस्टम का पूरी फिटिंग मिल जाएगी। ये सारी फिटिंग है, और भी सारी फिटिंग है, आप सबको सारी फिटिंग मिल जाएंगी। ये आधी इंची का मेल बैंड है। ये आधी इंची का मेल बैंड है। ये 1.25 इंची का मेल फीमेल बैंड है। ये 3/8 का मेल फीमेल बैंड है। ये 1/4 का मेल फीमेल बैंड है। ये 1.25 इंची का हाफ बैंड है, 1.25 इंची का हाफ बैंड। ये 1 इंची का हाफ बैंड है। ये वाला 1 इंची का मेल फीमेल बैंड है। ये इधर आधे इंची का हाफ बैंड है। ये है 1/4 का हाफ बैंड। ये वाला है, ये है 3/8 का हाफ बैंड। ये आधी का हाफ एडाप्टर है, आधी का। ये आधी का बल्केड है, आधी का बल्केड। ये वाला 1.25 का बल्केड है। ये वाला 1.25 का बल्केड एल्बो है। ये इधर 1.25 का एल्बो है। ये 1.25 का बल्केड है ये। और ये इधर ये है 1 इंची हाफ डेड प्लग, 1 इंची हाफ प्लग है। ये 1 इंची का डेड प्लग है इधर। ये सारा डेड प्लग है इधर। ये इधर
अडाप्टर, ये है 1.5 इंची का हाफ प्लग है। ये 1438 का अडाप्टर है, 1438 का। ये 1414 का अडाप्टर है, 1414 230। ये आधी पौना का अडाप्टर है, इस तरफ आधी और इस तरफ 1.25 इंची। आधी पौना का अडाप्टर है, ये आधी का अडाप्टर है, दोनों तरफ आधी इंची। ये 1.25 का अडाप्टर है, ये 1.5 है, ये 1.25 है।